गाइस नमस्कार जय जगन्नाथ मु आसीगली आउजी नुआ वीडियो रे एक्चुअली मुझे बहुत दिन पर बनाऊँगी वीडियो कहीं मोर एग्जाम अच्छे बोली मुझे कही आप एग्जाम चली गोटे मेन रिजन मु वीडियो बनौ नी कहीं मो किसी जन गेस्ट आई घर को बड़ापा बड़ मेरिक आई मैंने बड़ापा बड़ मैंने मो बापा बड़ भाई और वाइफ आप जानते बड़ापा बड़ तो से मैंने आई मुझे भी वीडियो बनई पारे आबे भी पाठ चलती एग्जाम अच्छे इंग्लीश अच्छे धियो भी एपर्तंत है भल ही गैस मत माफ करदे मुझे दिन वीडियो बनईनी बोली आउ कि सिचुएसन हो पारनी मु डेली ब्लॉगिंग कहूँ डेली ब्लॉगिंग कहूँ किंतु हो पारुनी मत माफ करदे किंतु देखिए गैस कौन गोटे कर पूरा मुंड पूरा जाम है एग्जाम ना कौड़े जाई हो ना कौड़े कि मैंने मु ब्लॉगिंग स्टार्ट कली आउ 10th रे स्टार्ट कली एक्चुअली मु करी था 9th रु भाभी यार वर्ष किंतु हेलानी मु वर्ष स्टार्ट कली देखिए गैस कौन हो आगू केमती कौन वीडियो हो जानी आपण मैंने रागी थे आउ सपोर्ट टिके करूँ गैस हाँ एमती भी नुआ नुआ मु ये नुआ नुआ आई कौन भी आपण मत चिन्ह थे कि आपण मत जान थे कि थोड़ी ना मु गोटे बड़ रिच यूट्यूबर जे आपण मत जानते मो व्यू हम बढ़ छोट मोटे गरीब लोक आई आते किसी व्यू तो बढ़ुनी ठीक है चलो देखिया जदि फ्यूचर किसी थी आपण मान सपोर्ट थी तो जरूर व्यूज बढ़ ना जमी चलती सेमती चलो कौन कर गाइस जमी थोड़ा ना 2 3 4 5 10 व्यू रे रहा किसी तो बढ़िया कौन चेष्टा करिया मुझे जानची मोर भूल कहीं मो वीडियो छाड़ूनी आप देखुना तो व्यू तो बढ़ोनी मो वीडियो छाड़े आपण मैंने देखिले ही तो मो व्यू बढ़ से छाड़नी आम स्कूल भी छुट्टी हो जाए मुझे आज स्कूल जाइनी कहीं आम स्कूल बहुत दिन है छुट्टी है 1 तारिख रु जाइनी 1 तारिख रु आज 10 है मु स्कूल जाइनी कहीं छुट्टी अच्छे जीत जा स्कूल जा छुट्टी नहीं आर कौन एग्जाम होनी PT2 PT3 ये सब किसी एनी मझे खाली थे 20 मार्क गोटे होता एक्चुअली एमती हवा कथा कौन होनी मुझे जाननी से कहे मोर मार्च एप्रिल बेलू फाइनालिजम कहले भाई मार्च एप्रिल बेलू कि फाइनालिजम फेब्रुआरी मार्च रे हुए आम बोर्ड 17 बोधे स्टार्ट हो 17 रु स्टार्ट हो मार्च रे सर बहुत लंबा खिंची मैथ अच्छी मैथ पर ओडिया अच्छे ओडिया पर SST अच्छे कि गैप देना मैथ और ओडिया भी 7 दिन मैंने मैथ तापर 7 दिन पर ओडिया अच्छी ओडियार तापर दिन ही SST हो मैंने बहुत बेकारिया टाइम टेबल आगे मैथ ये पकई माइंड को पूरा मैंने एपट सेपट करदे बोली फास्ट रु एक्चुअली कौ बोर्ड फास्ट रु मैथ पढ़ेनि यही बोधे ना आउ थर भी कमी कौन पढ़ते मुझे जाननी कितु यही फास्ट मैथ पकई आउर सबू ये फास्ट मैथ ही पड़ी मैंने से फास्ट रु माइंडटा पूरा ये ठीक है टपर पिला मैंने कौन सी केमी कौन कर आम भाया बैक बेंचर्स गोटे कर गैस बहुत मैंने बहुत टेंशन रे मैंने से धियो भी भल होनी से टेंशन रे आउ गैस मुझा एक्चुअली मो सब चैनल ये यहाँ मो मेन चैनल मो वीडियो छाड़ी और सब चैनल भी छाड़देवी मो 2टा चैनल को सब्सक्राइब करूँ मोर से सोम ब्लॉग ना ही अच्छी बास खाली DP चेंज होची आउ ना कि ना देखिए गैस आगू केमती कौन हो वीडियो कौन हो गैस देखिए तो कथा भी कही पानी मैंने कंटिन्यू सब छिड़ी जाइए कौन तो गैस गोटे करिया आपण भल भल वीडियो आसिया गैस वर्ष आग मैंने एते जल्दी सर जाऊँ मत तो कोरोना पर मैंने एमती कि गोटे वर्ष गैस एत जल्दी सरीगला गोटे वर्ष लास्ट मस ये 11 दिन सरीगला 10 दिन अलरेडी सरीगला आज 10 दिन अधा गैस 12टा गोटे बजला आज अधा बहुत जल्दी जल्दी वर्ष सर जाऊँ यही 2024 गला लगे 25 तो यूँ पड़ेगा लगे 2026 आसला आउ कौन कह 2026 एत खास नहीं आउ मैंने सब एत खास नहीं 2026 आउ 2025 रे बहुत लोक मरले मैंने बहुत लोक मरले रिसेंट आम घर साइड रु जड़े मरचंती सी एक्चुअली कहीं मरचंती से माल पानी पीते मैंने आल्कोहल हरिका पीते
ଆଲକୋହଲ ପିଇକି ତାଙ୍କର ମାନେ କ୍ୟାନ୍ସର ନା କ'ଣ ହେଇଥିଲା, ବେକରେ ଏଇଠି ଗୋଟେ ପାଇପ୍ ଲାଗିଥିଲା। ସେ କଥା କହୁଥିଲେ, ତାପରେ ଧୀରେ ଧୀରେ କଥା କହିପାରିଲେନି, ତାପରେ ଧୀରେ ଧୀରେ ପାଟି ଫିଟେଇ ପାରିଲେନି। ଆଉ କାଲି ହିଁ ଚାଲିଗଲେ ସେ। ମାନେ ସେ ଆକ୍ଚୁଆଲି ଯାଇଥିଲେ ସକାଳକୁ ବୁଲିକି ଏମିତି ଚାଲି ଚାଲି ଆସିକି ଘରେ ବସିଛନ୍ତି, ଏମିତି ପଡ଼ିଗଲେ। ଜୀବନ ୟାର କିଛି ନାହିଁ, ଗୋଟେ ସେକେଣ୍ଡ ଗାଇସ୍। ସେ ସକାଳୁ ଚାଲିକି ଆସିଲେ, ବସିଲେ, ମରିଗଲେ। ମାନେ ଗୋଟେ ସେକେଣ୍ଡରେ ପଳେଇଲା ଜୀବନ। ଜୀବନ ଗାଇସ୍ ସେମିତି କିଛି ନାହିଁ। ଆଉ ଏଇ ଇଏ ଅଛି, ସେଇ ସିଏ ଅଛି। ଆଉ ନହେଲେ ଗାଇସ୍ ମାନେ ଗୋଟେ ଅନପ୍ରିଡିକ୍ଟେବୁଲ୍ ଜୀବନ ଏଇଟା। ମାନେ ୟାର କିଛି ପ୍ରିଡିକ୍ଟେବୁଲ୍ ନାହିଁ, ଅନଏକ୍ସପେକ୍ଟେଡ୍ ଏଇଟା ଗୋଟେ। ମାନେ ଏଇଠି ବସିଛେ ଗାଇସ୍, ଏଇଠି ପଳେଇବା। ମୁଁ ଏଇଠି ବସିଛି, ମୁଁ ଏଇନା କ'ଣ ହେବ ଗାଇସ୍ ମୁଁ ଜାଣିନି। ତ ସବୁବେଳେ ଗାଇସ୍ ଖୁସିରେ ରୁହନ୍ତୁ, ଭଲରେ ରୁହନ୍ତୁ, କାହାକୁ ଦୁଃଖ ପହଞ୍ଚାନି, କାହାକୁ କ୍ଷତି ନାହିଁ। ଲୋଭ ମାୟା ଗାଇସ୍ ସବୁ ଇଏ, ବଡ଼ ଲୋକ ହଉ କି ଛୋଟ ଲୋକ ହଉ, ସେଇ ମାଟିରେ ହିଁ ଭାଇ ତମେ ମିଶିବ। କେଉଁମାନେ ଯାଇକି ଥୋଡ଼ି ନା ବଡ଼ ଲୋକଙ୍କ ପାଇଁ ଗୋଟେ ଅଲଗା ଜାଗା ଅଛି, ଯିଏ ସେଇଠି କେହି ଯାଇପାରିବେନି, ପୁରା ସୁନାର ଇଏ, ଥୋଡ଼ି ନା ସେମିତି କିଛି ଅଛି ଭାଇ। ସେଇ ବଡ଼ ଲୋକ ବି ସେଇ ମାଟିରେ ମିଶିବେ, ଛୋଟ ଲୋକ ବି ସେଇ ମାଟିରେ ମିଶିବେ। କ'ଣ ଗାଇସ୍ ସେ ଲୋଭ ମାୟା ମୋତେ ଏଇସବୁ ଇଏ ନାହିଁ। ମୋର ଭାଇ ନର୍ମାଲ୍ ସିମ୍ପଲ୍ ଭାଇ। ଆଉ ଯେଉଁ ଡିପି ମିପି ଦେଖୁଛନ୍ତି ମୋର ସବୁ, ମୋତେ ଆକ୍ଚୁଆଲି ଫଟୋ ଉଠାଇବାକୁ ଭଲ ଲାଗେନି, ସେ ସବୁ ଫେକ୍। ମୋର ମାନେ ସବୁ ଯାକ ଫେକ୍। ଠିକ୍ ଅଛି ଗାଇସ୍, ଚାଲନ୍ତୁ ଦେଖିବା ଆଉ କ'ଣ ଗୋଟେ ବ୍ଲଗ୍ କରିବା। ଏତେ ଦିହଟା ତ ମେନ୍ ଭଲ ହେଉନି ମୋର, ଏଇ ଆସ୍ତମା ଆସି ଥଣ୍ଡା ହେଉଛି, ମୁଁ ସେଇଥିପାଇଁ ଭିଡ଼ିଓ ବନେଇ ପାରୁନି। କ'ଣ ଗାଇସ୍ କରିବା। ଆଉ ଗାଇସ୍ ଆପଣ ତ ଦେଖିଥିବେ ସେଇଟା କି ଜାଗାରେ ଗାଇସ୍ ଭୁଲିଗଲି, ସେଇ ଯେଉଁ ଛୋଟ ଛୁଆଟା ଗାଇସ୍ ମାନେ ରେପ୍ କରିଦେଇଥିଲେ, 3 ବର୍ଷ ଛୁଆଟା। ସେ ପୃଥିବୀକୁ ଆସିଛି, ସେ ମାନେ ଦେଖିନି ସଂସାର କ'ଣ, ପୃଥିବୀ କ'ଣ ସେ ଦେଖିନି, ମାଟିରୁ ଉଠିଛି। ଆଉ ଏଇଭଳିଆ ଲୋକଙ୍କୁ ଗାଇସ୍ ସେମିତି ହିଁ ମାରିବା କଥା, ଯେମିତି ସେ ଛୁଆଟାକୁ ମାରିଲା, ତର୍ପେଇ ମାରିବା କଥା। ମାନେ ଆମେ ଆକ୍ଚୁଆଲି ଗାଇସ୍ ରାବଣ ପୋଡ଼ି, ଆପଣ ଜାଣିଥିବେ ରାବଣ ପୋଡ଼ିରେ ଆମେ ରାବଣକୁ ପୋଡ଼େ, ସୀତାଙ୍କ ଇଏ ହେଇଥିଲା ବୋଲି। କିନ୍ତୁ ରାବଣ ସେ ସୀତାଙ୍କୁ ଛୁଇଁ ବି ନଥିଲା, ମାନେ ଖରାପ ଇଏରେ ଦେଖିନଥିଲା। କିନ୍ତୁ ଆକ୍ଚୁଆଲି ଅଶ୍ଳୀ ରାବଣ ସିଏ ନୁହେଁ, ଅଶ୍ଳୀ ରାବଣ ହେଉଛି ଏଇମାନେ ଯେ ଏଇସବୁ ଖରାପ କାମ କରୁଛନ୍ତି, ବଦନାମ କରୁଛନ୍ତି ଝିଅମାନଙ୍କୁ, ଭଉଣୀମାନଙ୍କୁ। ଆକ୍ଚୁଆଲି ଏଇମାନଙ୍କୁ ବାଡ଼ିରେ ମାନେ ଯେମିତି ରାବଣ ପୋଡ଼ିବେ, ସେମିତି ଏଇମାନଙ୍କୁ ପୋଡ଼ିବା କଥା, ମାରିବା କଥା। ଠିକ୍ ଅଛି ଗାଇସ୍, ସବୁ ତ କରପ୍ସନ୍ରେ ଚାଲିଛି, ଯେତିକି ଯାହା ଚାଲିଛି। ଆଉ ମଝିରେ ବି ବହୁତ କରପ୍ସନ୍ ହେଲା। ଠିକ୍ ଅଛି, ଚଳିବ। କାହିଁକିନା ଆମ ହାତରେ କିଛି ନାହିଁ, ଆମେ ଖାଲି କହିବୁ, ଆଉ କିଛି ଭୁଲ ହେଇଗଲେ ଷ୍ଟ୍ରାଇକ୍ ପଡ଼ିଯିବ। ଆଉ ସୋସିଆଲ୍ ମିଡ଼ିଆ ତ ଆପଣମାନେ ଜାଣିଥିବେ, ଗୋଟେ ସେକେଣ୍ଡରେ ଭାଇରାଲ୍ ହେଇଯିବ, ଏଇନେ ବଦନାମ ହେବ, ଇଏ ହେବ। ତ ଗାଇସ୍ ମୁଁ କିଛି କୁହେନି, ଆକ୍ଚୁଆଲି ବହୁତ କଥା ମୁଁ ରହିଯାଏ, କାହିଁକିନା ମୋତେ ଡର ଲାଗେ ସୋସିଆଲ୍ ମିଡ଼ିଆ। ମୁଁ ଫାର୍ଷ୍ଟ ଟାଇମ୍ ଆଇଛି। ଆଉ ସେକେଣ୍ଡ ରିଜନ୍, ମୁଁ ଭିଡ଼ିଓ ବନଉନି ଏଇଥିପାଇଁ, କାହିଁକିନା ମୋତେ ଡର ଲାଗେ ମୁଁ କ'ଣ କହିଦେବି, ସୋସିଆଲ୍ ମିଡ଼ିଆରେ ବାହାରିଯିବ, କ'ଣ ହେବ, ମୋତେ ଏଇସବୁ ଡର ଲାଗେ ବୋଲି ମୁଁ ମାନେ ଇଏ ହୁଏନି, ମୁଁ ବ୍ଲଗ୍ ବେଶୀ ବନେଇ ପାରେନି। ଆଉ ଏମିତି ଦେଖିଲେ ରିଜନ୍ ବହୁତ ସାରା ଅଛି, ଏକ୍ଜାମ୍ ପାଇଁ ଅଛି, ତାପରେ ଗେଷ୍ଟ ମାନେ ଆଇଛନ୍ତି, ସେଇ କାରଣରୁ ବି ଭିଡ଼ିଓ ବନେଇ ପାରେନି। ଠିକ୍ ଅଛି ଗାଇସ୍, ଯାହା ଏ ଛୋଟ ମୋଟ ଭିଡ଼ିଓ ବନେଇବା, ଆଉ ଦେଖିବା କ'ଣ ଆଗକୁ ଗୋଟେ କରିବା। ଆଉ ତ ଏମିତି ଭିଡ଼ିଓ ବନେଇଲେ ଭିଉ ବି ବଢ଼ୁନାହାନ୍ତି, ଆପଣମାନେ ବି ଦେଖୁନାହାନ୍ତି। କାହିଁକିନା ଯେତିକି ମୋ ସବସ୍କ୍ରାଇବର୍ ବି ଯେତିକି ବି ଅଛନ୍ତି, 9 ଜଣ 8 ଜଣ ଏଇ ଚ୍ୟାନେଲ୍ରେ ଅଛନ୍ତି, ମେନ୍ ଚ୍ୟାନେଲ୍ରେ କିଛି ଜଣ ଅଛନ୍ତି, ସେମାନେ ଯାହା ବି ହେଲେ ବ୍ଲଗ୍କୁ ଦେଖୁଥିବେ ଆଗରୁ, ସେଥିପାଇଁ ସେ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରିଛନ୍ତି, ଆଉ ଭିଉ ବଢ଼ୁଛନ୍ତି। ଆଉ ଭିଡ଼ିଓ ବନେଇବା, ମୁଁ ଖାଲି ଏକ୍ଜାମ୍ଟା ଗାଇସ୍ ଅଛି ବୋଲି ମୁଁ ଟେନସନ୍ରେ ରହୁଛି। ଏକ୍ଜାମ୍ ସରିଗଲେ କୁଆଡ଼େ ଗୋଟେ ଯିବା, ବୁଲାବୁଲି କରି ସେଠି ଭିଡ଼ିଓ ବନେଇବା। ଆଉ ଗୋଟେ ବୁଲିବାର ପ୍ଲାନ୍ ଥିଲା, କିନ୍ତୁ ଏକ୍ଜାମ୍ ପାଇଁ କ୍ୟାନସଲ୍ ହେଇଗଲା। ଦେଖିବା ଗାଇସ୍ କ'ଣ ଗୋଟେ କରିବା। ଆକ୍ଚୁଆଲି ପ୍ଲାନ୍ ଥିଲା ଯିବାର, ପୁରୀ ଯିବାର ଥିଲା। ଆଉ କାଲି ପୁରୀ ଯିବେ ବୋଧେ ମାମା ହେରିକା ସବୁ। ଆଉ କାଲି ହିଁ ମୋ ଏକ୍ଜାମ୍ ଅଛି, ତ ମୁଁ ଯାଇପାରିବିନି। ଠିକ୍ ଅଛି ଗାଇସ୍, ଯିବା ଆଉ ଏକ୍ଜାମ୍ ସରୁ ଗାଇସ୍, ବୁଲାବୁଲି କରିବା, ଭିଡ଼ିଓ ବନେଇବା, ମସ୍ତ କଣ୍ଟେଣ୍ଟ ଆଣିବା। ଆଉ ଆଜି ଯଦି ହେବ ଗାଇସ୍, ମୁଁ ଏଇ ଭିଡ଼ିଓଟା ତ ଏତିକି ମୁଁ ଖାଲି କହିଦେଲି, ଭିଡ଼ିଓ ବନେଇବି। ଆଉ ଦେଖିବା ଗାଇସ୍ କ'ଣ ଗୋଟେ କରିବା। ଆଉ ହେଉନି ଗାଇସ୍, ସପୋର୍ଟ ବି ଟିକେ ଆପଣ କରନ୍ତୁ। ମୁଁ ଜାଣିଛି ଗାଇସ୍ ନୂଆ ଭିଉଅର୍ସ, ମୁଁ ଏତେ ଟ୍ୟାଲେଣ୍ଟ ନାହିଁ, କିଛି ନାହିଁ, କଣ୍ଟେଣ୍ଟ ବି ମୁଁ ଆପଣଙ୍କ ପାଇଁ କିଛି ଆଣୁନି, ଖାଲି ନର୍ମାଲ୍ ବ୍ଲଗିଂ ଇଏ। ଆପଣମାନଙ୍କୁ ବି ଭଲ ଲାଗୁନଥିବ, କ'ଣ ୟାର ଖାଲି ଘରେ ବନଉଛି। କ'ଣ କରିବା ଗାଇସ୍, ମୁଁ ଆକ୍ଚୁଆଲି ଯାଇପାରୁନି କୁଆଡ଼େ।
आउ घर भितर ही मुझे जहाँ बनाऊे एतिक जहाँ आपण मैंने बनाऊे ठीक अच्छे गाइस भिडियोटा को ये एंड करदे खाली गोटे मेसेजटा आपको देदेली मो एग्जाम मु वीडियो बन पानी गेस्ट आई बुद्धि भी भल ना वीडियो छाड़िया गाइस बड़ अम्मी बड़ा बापा आई गाइस आज गोटे वीडियो बनैया गोटे छाड़िया चलतु गाइस गोटे रिक्वेस्ट मो भौणी मैंने जी भी अच्छा भौणी मैंने दया करके किसी जन को दूर रुहतु कहीं पुओ पिला मैंने मिसतु एमती नुहे सब खराब किसी जन अच्छा जार माइंड सेट खराब थाए से खराब नजर आड़ को नियंती कहीं निज माँ भौणी तो से कर अन्य जन को ही मैंने करेंगे तो राति गाइस सेफ्रे रुहतु भौणी मैंने जी मोर देखुं राति सब सेफ्रे रुहतु कि मैंने बाहर को जातुनि आबे मैंने यूनिवर्सटा बहुत खराब हो गला यूनिवर्स खाली नेगेटिव चलती माने किसी भल नहीं ठीक अच्छे गाइस वीडियो ये एंड करद मत डर भी लगुच किटा कहूँ कहीं मत सोशल मीडिया मु यूज करनी कौन हो कौन ना ये डर रे गाइस किसी मैंने ठीक अच्छे देखिए थारे गाइस बड़ बड़ ब्लॉगर करिया गोटे कंटेंट बनया यूट्यूबर हवा कंटेंट क्रिएशन तो मोर थिला बनयार किंतु कंटेंट मोर किसी आसुनी वीडियो बनया गाइस करिया गोटे वीडियो ये बड़ बड़ लोक हवा आपण मान सपोर्ट रू कहीं आम गरीब भी देखी देखी आईजु किंतु गाइस गोटे कथा मो बापा माँ के आमको असुविधा पकई ना मुझे जोटा मागे मो बापा दे दिखाँ जोटा मागे मो मामा दे दिखाँ केवे मत मना करना यह जदि गोटे जिनस मागी मत अपेक्षा करा पड़े कहीं से जिनस से पैसा भी दरकार ठीक अच्छे गाइस इमोशनल नहीं कहनी चलो गाइस फैमिली टॉपिक छाड़ू बहुत लो मैंने मिडिल क्लास ये अच्छु आपण मन सपोर्ट रू गाइस जदि हम मु बढ़ी आपण मैंने सपोर्ट न देले जो को से 2-3-4 व्यू रे रही आपण मैंने सपोर्ट देले गाइस मु 7 दिन ना 6 दिन है गोटे वीडियो बनई से मतलब 3-4 व्यू आई तो आपण मैंने यू आइडिया लगे दिखाँ मुझे केते लो रे से ना गाइस ठीक है चलो तो वीडियोटा ये एंड करता बहुत लंबा हो गला आपण मैंने एत वीडियो देखिए कि नहीं मुझे जाननी 12 मिनट 13 मिनट वीडियो आप देखिए कि नहीं तो मुझे जानी तो मोर आशा अच्छी गाइस आप देखिए लाइक गोटे कमेंट गोटे करेंगे आप भाई को ऊपर बढ़ेबे सब्सक्राइब मारे यहाँ मो सब चैनल मेन चैनल लिंकटा मुझे देदेवी ना मेन चैनल में से सोम ब्लॉग मारदे आसीज चलो से वीडियोटा ये एंड करदे जदि आपको वीडियोटा भल लगी लाइक शेयर कमेंट सब्सक्राइब करेंगे आप भाई गोटे भल पाए देखूँ ऊपर बढ़ातु राजकुमार भाई भाया हवा मुझे राजकुमार भाई को बहुत सपोर्ट करे मैंने वीडियो देखे हरर वीडियो ये वीडियो से बनाते बहुत सारा क्रिएटर कंटेंट क्रिएटर को देखे मोर भी बहुत आशा अच्छी ऊपर को जावाक जोटा कि आपण मन हाथ में अच्छी ठीक अच्छे गाइस चलो वीडियो ये एंड करदे मुझे दिन में ब्लॉग बन बड़ापा बड़ समझ देखिए फैमिली रिवील करदेवी मामा फेस मेस आउ एत सस्पेंस यार कि मो फैमिली मेंबर जी देखुं मो वीडियो से मैंने जानते नुआ किसी जन जाना देखे देती शादी ब्लॉग गोटे छाड़ी से देखे देते देखी चलो आज ब्लॉग को ये एंड करिया नमस्कार जय जगन्नाथ।